बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान नजमुल हुसैन और इस वक्त मौजूद हूँ क्वेटा की मशहूर पुल पे। और ये पुल है जी नाला बैंड के ऊपर मौजूद है और यहाँ से मैं आपको आज लाइव नाज़र दिखा रहा हूँ। और देखेंगे आज बहुत ही ज़बरदस्त मौसम है और मेरे बैक साइड पे दरिया है और कितना ज़बरदस्त नज़ारा है इस वक्त दरिया नाला बैंड का। और बहुत ही खूबसूरत मनाज़र पेश कर रहा है। और इस वक्त देख सकते हैं मौसम भी बड़ा ज़बरदस्त है और हल्की हल्की बारिश भी लगी हुई है। और ये देखें आप यहाँ पे इस वक्त पुल पे भी पानी खड़ा है। और चारों तरफ अगर मैं कैमरा दौरान तो आपको नज़र आ रहा होगा कि बहुत ही ज़बरदस्त व्यू है आज यहाँ पे। और माशाल्लाह से सावन की बारिशों का आगाज़ हो चुका है और जैसा कि पाकिस्तान में 10 दिन तक बराबर बारिशें रहेंगी तो इंशाल्लाह हम भी आपके साथ 10 दिन तक ये हर दिन आप